नमस्ते फ्रेंड्स, आप सब कैसे हैं। आशा करती हूँ बहुत अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे। तो आज जो है आज मैं लेके आई हूँ सर्दी जुकाम खांसी यार के लिए एक नुस्खा बताऊँगी। तो घरेलू उपाय है ये। आप सोने घड़ी एक से आधा गिलास पानी पी लेंगे अगर, तो खांसी जुकाम सर्दी अगर नहीं छूट रहा है तो ये तुरंत एक दिन में ही छूट जाएगा। तो इसको ज़रूर ट्राई करिएगा। तो यहाँ मैंने पानी इस कप से 1.5 कप पानी डाला है और इसमें देखिए थोड़ी सी ये श्यामा तुलसी पत्ते हैं, तो इसको मैंने धो लिया है और ये डाल देती हूँ। श्यामा तुलसी पत्ते हैं और इतना वो अदरक का टुकड़ा है, इसको कुचल के मैं डालूँगी। इसको थकूच के डालूँगी। तो इसको मैं थकूच लेती हूँ। यहाँ पे देखिए मेरे पास ये कुछ कोई इसमें नहीं दिखाई देगा, मैं दिखाती हूँ अभी। तो यहाँ देखिए, यहाँ पे कुछ काली मिर्च है और 2 लौंग है और 6-7 काली मिर्च है। तो मेरे कैमरे ख़राब है इसलिए साफ नहीं दिखाई देता होगा। और ये अदरक के टुकड़ा है। तो मैं तीनों चीज़ को मैं अच्छी से थकूच के इसमें डालूँगी। फिर तो फ्रेंड्स देखिए, यहाँ पे मैंने थकूच लिया है। तो ये 6-7 काली मिर्च और 2 लौंग पड़े थे और यहाँ ये जो अदरक है इसको भी मैं कुचल दिया है इस तरह से। तो यहाँ पानी में उबाल आ गए हैं, तो ये मैं तीनों चीज़ को डाल दूँगी। तो ये जो है आप सोने से पहले, अगर खाना खाने के बाद सोने से पहले ये अगर पी ले तो कितना भी पुराना खांसी जुकाम सर्दी ये सब तुरंत जादू मंतर हो जाता है। तो ये ज़रूर देखिएगा ट्राई करके। और इसको हम तब तक उबालेंगे जब तक ये आधा ना बन जाए। जैसे मैंने 1.5 कप इससे पानी डाला था, तो इससे आधा से थोड़ा ज़्यादा ही रहने देंगे, तो उबालेंगे। अगर बच्चे के लिए आप बच्चे को देना है तो बच्चे उसे अगर नहीं पिएंगे तो थोड़ा सा इसमें चीनी ऐड कर सकते हैं, और नहीं तो नमक के साथ इसमें नमक थोड़ा सा हम ऐड करेंगे तो लास्ट में। तो इसको हम बहुत उबालेंगे, इतना उबालेंगे। तो यहाँ देखिए फ्रेंड्स, इसको हम अच्छी तरह से उबालेंगे तो जब तक ये आधा ना हो जाए। तो इसमें थोड़ा सा नमक ऐड करेंगे। आप चाहे तो चीनी भी डाल सकते हैं बच्चे के लिए अगर बना रहे तो नमक डाल के ही ज़्यादा फ़ायदा करता है वैसे। और ये ऐसा है जो कि आपको सर्दी जुकाम गला में खराश सबको ही हटा देता है। एक रात पी के ट्राई करें, एक ही दिन पिए, सारे कुछ हटा देता है। जो गला में खराश रहता है उसको भी हटा देते हैं। तो इस तरह से। तो देखिए यहाँ पे थोड़ा सा हम नमक भी डाल देते हैं। थोड़ा सा नमक है तो डाल देते हैं और इसको अच्छी तरह से उबालेंगे। तो जो गला में खराश सर्दी जुकाम खांसी सारे कुछ को ये तुरंत हटाएगा। तो ये बहुत काम की है, इसको ज़रूर आप ट्राई करें और देखिएगा। तो ये देखिए हो गया है। मैं इसको छान के दिखा देती हूँ। तो इसमें जो काली मिर्च और लौंग ये सब जो पड़ा है, तो वैसे तो नहीं पी सकते, इसको छान के पिए। तो देखिए ये मेरे हो गए हैं। अब इसको मैं छान देती हूँ। देखिए यहाँ पे
रस छानना है और इसको मैं छान लेती हूँ। देखिए पूरे मेरे 1 कप ही बने हैं। तो मैंने 1.5 कप पानी डाला था जिसमें 1 कप तैयार हो गया। तो अब देखिए इसको आप काढ़ा बोलिए या जो भी बोलिए, पर ये बहुत फ़ायदेमंद का है। तो सर्दी जुकाम खांसी गला में खराश सबके लिए ये दवा है, घरेलू नुस्खा है। इसको ज़रूर ट्राई करें और मेरी वीडियो अगर अच्छी लगी तो लाइक करिएगा और कमेंट करिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। फिर मिलूँगी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।